Today we start with the eye of frog, that is a photoreceptor. So frog deals with the aquatic as well as terrestrial mode of life. So the eye of frog has undergo certain adaptation, structural adaptation. So first they having three eyelids. Like upper lower to ilawa necretic membrane is a movable and protect the eye from mud and dust particle. Secondly, they having two glands, Hardian gland and lacrimal gland, which keep the eye moist and prevent from desiccation. Third thing is size of the pupil can be regulated with the help of radial muscle. Ye apa oh dekh rahe hain jehdi cheezan us to progress ne fish to, and then is suspensory ligament is a fibrous and non-gelatinous as in fish. ठीक है, position wise ये आपको पता ही है. So that means that was having a bulging eyes present in a orbit. They are adapted for monocular vision. ठीक है, so they having a upper lower में already कर चुकी हैं third eyelids. बेटा एक चीज़ जो तुसी हो रहा है ये मैं थोड़ी concise करांगे. इधर सारे फिगर्स के नाल नोट्स बना के तुसी जड़ी है मैं तुहानू ईमेल आईडी सेंड करांगी, तुसी उस दे उत्ते भेजनी है. ठीक है, सो नाउ आपा ऑलरेडी गल कर चुके हैं कि दैट इज़ अ निक्रीटेक्टिंग मैम्ब्रेन है, थिन होंगी है, ट्रांसपेरेंट एंड फिबली मूवेबल होंगी है, फोल्डिड ऑफ द इनर वॉल ऑफ द आई लिड एंड कवर्स एंड प्रोटेक्ट द कंजेक्टिवा ऑफ द आई. ठीक है, तो दो ग्लैंड जिहड़ियां आपां कहियां ने हार्डियन ग्लैंड एंगल ऑफ द ऑर्बिट एंड सिक्रीट ऑयली सिक्रीशन फॉर लुब्रिकेशन, एंड सैकेंड इज़ लैक्रीमल ग्लैंड विच इज़ आउटर बॉर्डर ऑफ द ऑर्बिट एंड सिक्रीट एल्कलाइन वाटरी सिक्रीशन टू कीप द आई मॉइस्ट. आई जड़ी है अगेन दैट विल बी हेल्प मूव विद द हेल्प ऑफ द मसल्स. सो दे हैविंग मसल्स आर प्रेजेंट विच वी कैन बी डिवाइड इन टू two categories, two group. One is called as a rectus muscle and another is called oblique muscle. ठीक है, so जोड़े rectus है there are four in number, so you can be see that. So there is a internal rectus muscle is there. ठीक है, we support over the eye from back तक जा रहे हैं. Then they having a superior rectus, then having inferior rectus एंड एक्सटर्नल रेक्टस. सो चार ही मसल्स ए प्रेजेंट एंड दो ओब्लीक मसल्स, सुपीरियर ओब्लीक एंड इनफीरियर ओब्लीक मसल्स आर प्रेजेंट. इन्हों छे मसल्स दे जड़ी है दे करके जड़ी है आई है वो अपनी पोजिशन पर होल्ड कर दी है. सो इन एडिशन टू दीज टू मसल्स दे हैविंग टू एडिशनल मसल्स. वन इज कॉल्ड एज रेक्टस बल्बिस and another is called as when it contract eyeball is drawn deep into the orbit, and elevator bulbi when the it contract the eyeball is protruded out, eyelids move apart and nictitating membrane folded over the eye. So similarly is to ilawa apa ohi cheez jehdi apa pehla kiti si ki eye jehdi hai oh tin layers hundiyan ne eyes diyan, three coats, fibrous tunica. Then fibrous tunica to baad second category is called as vascular layer uvea, and third is called as a optic part ya pa keh sakde ha simply called as nervous layer. theek hai, that is a nervous coat. So first we jehdi apa jadon figures accordingly dekhde ha ta eye de vich is tarah hai. So sab to bahar wali main isnu is vari colored nahi kita, eh sara kuch tusi karna hai. So fibrous coat, you know that it is divisible into two parts. One is called as a simply called as a या fibrous layer नूं आपां इस तरह कह सकते हैं कि it is a outer thick tough and only complete layer and protect the eye, give a definite shape. It has a two unequal parts. अगला portion जिहड़ा आपां कहने हैं that is called as a this much portion, that is called as a cornea, and पिछला पासा जिसनूं असीं की कहने हैं सैकलोटिक रीजन. ठीक है, सो दिस इज शोइंग यू अ कॉर्नियल रीजन. वो बारे पास कॉर्निया के जोड़ा है बारे पास आउट ग्रोथ है, दैट इज़ इतों देखो जो मैं दोबारा इस कर दी. सो दिस इज़ अ कॉर्निया एंड कॉर्निया के बारे पास जी आईलिट्स तो एक राइज होंगी है जी मैं दोबारा लेयर लै रही, दैट इज़ कॉल कंजैक्टिवा इज प्रेजेंट एंड कॉन्टीन्यूस विद द आईलिट्स. कंजैक्टिवा इज डिफरेंशिएटेड इन टू बल्बार एंड
पेल्पीबर पार्ट्स, ठीक है। दैन पिछला पैसा इस तो बाद पिछला जोड़ा है, दैट इज़ जो आप इसमें देखिए तो दैट इज़ आउटर पार्ट दैट इज़ कॉल्ड एज अ सक्रोटिक रीजन, लार्ज ओपेक एंड मेनली इनक्लोज बिहाइंड द आई। अ स्मॉल विजुअल पोर्टन ऑफ द सक्रोटिक रीजन इज वाइट ऑफ द आई इज़ देयर। दैन इस तो अंदर सक्रोटिक दे नाल नाल हुण तुसीं लाइन लेयर्स बनानियां है, दैट सक्रोटिक रीजन दे नाल नाल नैक्सट लेयर जिहड़ी है फॉर्म हुंदी है, दैट इज़ कॉल्ड एज अ वैसकुलर कोड का पार्ट। दैट वॉज वैसकुलर के तीन पार्ट होंगे, कोरॉइड, सिलरी पार्ट ते रेडियल पार्ट। जिहड़ा कोरॉइड है वह बिल्कुल नाल नाल जिहड़ा है सक्रोटिक रीजन दे नाल जाता है, पिगमेंट विद मेलानिन एंड इनसाइड द सक्रोटिक रीजन फॉर्म ऑफ अ लूज कनेक्टिवशन, इट डार्कन्स द आई बॉल फॉर टोटल अब्जॉर्प्शन ऑफ लाइट एंड बींग वैसकुलर प्रोवाइड न्यूट्रिशन टू द रेटना। सिलरी पार्ट जिहड़ा है आप अगले साइड देखिए तो दैट इज़ अ इनफोल्ड है, दैट इज़ दिस पोर्शन सिलरी पार्ट आ जाता है, सो दैट इज़ अ सिलरी बॉडी जिन्होंने आप कहा हुआ। एंड दैन दे हैविंग अ थर्ड दैट मीनस दे इन्हों दे विच दे इज़ नो सिलरी मसल, दे इज़ नो अकोमोडेशन पावर। दैन इज़ अ रेडियल पार्ट जिस दे विच असीं देखते हैं कि दे हैविंग अ इनवर्ड जाके दिस इज़ आयरिस कन्वर्टेड आयरिस, दे हैविंग अ गैप विच इज़ कॉल्ड एज अ प्यूपिल, ठीक है। सो देयर आर स्फिंक्टर मसल्स आर सर्कुलरली अरेंज्ड ऑन एंड ऑन कंट्रैक्शन डिक्रीज द साइज ऑफ प्यूपिल, एंड डायलेटर मसल्स दैट वाज रेडियल मसल जड़े ने सो इन द इनर मोस्ट कोर्ट ऑफ द इनकम्प्लीट एंटीरियरली डायलेटर मसल विच इज़ अरेंज्ड ऑन कंट्रैक्शन इट इंक्रीज द साइज ऑफ प्यूपिल। दैट मीनस जो हूँ आप गल की है तो इस पोर्शन के उत्ते दे हैविंग टू मसल जिमें है प्रेजेंट ओवर दियर। Then comes to that of the retina. Retina is the innermost part, jisnu apa kehna that is a apa isnu it is a innermost coat and incomplete interiorly. It formed of a three parts. Optical part, ठीक है, ऑप्टिकल पार्ट जिहड़ा कि आप पिछले पास देखते हैं दिस इज़ अ सारा जिहड़ा है ऑप्टिकल पार्ट है, एंड ऑप्टिकल पार्ट दे विच जिहड़ी है इट इज़ अ पिगमेंटेड इन नियर कोरॉइड दे नाल नाल टच करदा लेयर ऑफ फोटो रिसेप्टर लेयर, लेयर ऑफ बायो पोलर न्यूरोन्स एंड गैंगलियन सैल। टू टाइप्स ऑफ सैल्स, फस्ट कहने आप रॉड सैल ते कोन सैल, बट सिंगल कोन डबल कोन, एंड देखा गया कि इन चार्ज करते हैं कि वन इज कॉल्ड एज अ ग्रीन रॉड सैल्स, आल्सो रेड रॉड सैल, ग्रीन रॉड सैल, सिंगल कोन एंड डबल कोन, मीनस कोन ते रॉड है बट अगो दो दो कैटेगरी ने। रेड रॉड सैल्स आर रोडोप्सिन पिगमेंट वाइल ग्रीन हैविंग अ विजुअल ग्रीन पिगमेंट, कोन इज आइडोप्सिन पिगमेंट एंड दे आर सेंसिटिव टू अ ब्राइट लाइट इन डे विजन एंड कलर, ठीक है। सो ये कैटागराइजेशन है, एंड दे आर हैविंग स्पॉट्स इतने कोई भी जड़ी है रेटना देते कोई भी जड़ी है रॉड ना कौनसल होंगे, एंड दैट जितों ऑप्टिक नर्व एंटर कर दैट इज़ कॉल्ड एज सिंपली ब्लाइंड स्पॉट, एंड जिते अक्यूट विजन बनता है रेटना के उत्ते बिटवीन लेंस के बिल्कुल ओपोजिट साइड के उत्ते दैट इज़ कॉल्ड एरिया सेंट्रलिस और कॉल्ड हैविंग अ येलो स्पॉट, ठीक है। सो एरिया सेंट्रलिस कोई डिप्रैशन नहीं, इस करके दे इज़ नो फोविया सेंट्रलिस, ठीक है। सो सिलरी पार्ट जिहड़ा सिलरी इनर पार्ट यूविया दे नाल नाल सिलरी बॉडी दे टच कर सिलरी पार्ट, एंड जिहड़ा आयरिस दे नाल थोड़ा जिहा टच कर दैट इज़ कॉल्ड रेडियल पार्ट विच पिगमेंट गिव कलर येलो कलर, ठीक है। दे एकदम सेंटर जिहड़ा है आपां देखदे हां कि आई दे सेंटर दे विच की है आई बॉल दे विच देयर इज़ अ ट्रांसपेरेंट क्रिस्टलाइन स्ट्रक्चर प्रेजेंट विच इज़ कॉल्ड लेंस एंड कवर्ड बाय अ ट्रांसपेरेंट कवरिंग कॉल्ड लेंस कैप्सूल, एंड इट डिवाइड द आई इन टू टू चैम्बर, दिस इज एक्वस चैम्बर एंड विट्रस चैम्बर हैविंग अ फ्लूड एक्वस ह्यूमर एंड विट्रस ह्यूमर, एंड जिहड़ा एक्वस है ह्यूमर विच इनफ्लेट द आई बॉल रिफ्लैक्ट द आई लाइट रेज एंड प्रोवाइड नरिशमेंट टू द कॉर्नियल लेंस, विट्रस जिहड़ा है फिल द ट्रांसपेरेंट एंड जिलेटनस ह्यूमरस दैट इज विट्रस ह्यूमरस विच इनफ्लैट द आई बॉल एंड रिफ्लैक्ट जिहड़ी है लाइट रेज, ठीक है। सो वर्किंग दे अकॉर्डिंगली आप देखते हैं कि जो भी आई बाहरों रेज आदि ने एंड देयर विल बी अ वट रिफ्लैक्ट कर दया ने तो उसनों कॉर्निया है कॉर्निया तो सॉरी जो आप कह लिए कि कंजैक्टा वा कॉर्निया एंड दैन देयर विल बी अ आप कह सकते हैं कि फोकस ऑन द कॉर्निया लेंस एंड लेंस तो जी है
ਉਹ ਫੋਕਸ ਕਰਕੇ ਆਪਣੇ ਕਿੱਥੇ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ ਇਮੇਜ ਐਟ ਦਾ ਯੈਲੋ ਸਪੋਟ ਰੀਜਨ ਸੋ ਦੇਰ ਇਜ਼ ਅ